काफ़ी ज़्यादा दाग पेरे करना गड्ढा है क्या। तो हेलो फ्रेंड्स जोहार के जो को। तो फ्रेंड्स तीन आले अतु से अड़ी जस्ती बारिश हुई करना। तो फ्रेंड्स तीन पे ये वीडियो री उदू पे इधर का नज़ारा बारिश के बाद पलका नेलोग करना। तो फ्रेंड्स ये चैनल पे नवा गे ना चैनल सब्सक्राइब करते तो उन पे जमन जब भी ब्लॉग वीडियो बनाओ तो जो को लहारे नोटिफिकेशन आपे पे नाम। तो चलो वीडियो बन स्टार्ट करके और आप उदू पे करना इधर का नज़ारा बारिश के बाद दाते एक्चुअली गाते को नोते 2-3 दिन खो पूरा ज़्यादा बारिश हुई। तो फ्रेंड्स आपे से जुदी बारिश हुई कमेंट बॉक्स रे ले पे। तो चलो बिना विलम्ब ते वीडियो बन स्टार्ट करके। फ्रेंड्स नोते अड़ी जस्ती दाग कदा फ्रेंड्स पे नेल दाड़े कना। गाते को नुआ दो बीर बना लगे तो इसके लिए ट्रेंस खुला हो कदा। तो फ्रेंड्स को पे नेल दाड़े कना। तो फ्रेंड्स साउंड पे नेल रखना ओंडे दो तांदु कना। नेल दाड़े कना फ्रेंड्स गति को पे नेल रना पूरा ज़्यादा दा पेरे कना खेत करे। दुड़ूब कना हाकू के इंतजार रे। बगुला को नाम दिए। फ्रेंड्स पे नेल दाड़े कना नोडे
काफ़ी ज़्यादा दाग पेरे करना। गड्ढा है क्या? जब बांध तरफ से हाकू को रखा नोंडे देखो गोए को तबना हाकू को झली को लगा ये देखना फ्रेंड्स पूरी तरह पर चुका करना। Take my hand and we'll go away to a different place. Float on air and we'll hide away. I'll be your escape. Look up and feel the shifting winds tossing us around again.